आप लोग देख रहे हैं आइडिया बूस्ट। तो फ्रेंड गर्म तो बहुत ज़्यादा पड़ रहा है, तो फ्रेंड इसलिए आप लोगों को बना के दिखाऊंगा एक मिनी फ्रिज। चलिए फ्रेंड एक फ्रिज कैसे काम करते हैं, ये मिनी फ्रिज कैसे बना है आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। चलिए फ्रेंड आपका कीमती टाइम बर्बाद ना करके वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब बटन जरूर दबा देना।